ये क्वेश्चन मीनाक्षी जी का है जो कि आजमगढ़ से है। उनका क्वेश्चन ये है कि उन्हें कफ की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा रहती है। प्रॉब्लम समझिए, कफ की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा रहती है इन्हें, और बहुत डॉक्टर को दिखा चुकी है लेकिन इन्हें आराम नहीं पड़ रहा। मीनाक्षी जी, आपको बहुत ही सिंपल सी एक डायरेक्शन चेक करनी है, वो है नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट, जो कि नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट के बीच की डायरेक्शन है, 60 डायरेक्शन अकॉर्डिंग यदि हम बात करें तो। और इसमें आप चेक करिए आपने क्या रख रखा है। अगर कफ की प्रॉब्लम है तो सबसे ज्यादा इसमें जो है आपका इन्वर्टर हो सकता है हमारे हिसाब से। तो अभी हमने आपका नक्शा नहीं देखा है घर का, लेकिन हम एक नेचुरली बात बता रहे हैं कि अगर एनएनई में इन्वर्टर होता है तो आदमी की कफ की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा रहती है, और वो कितने भी डॉक्टर को दिखा रहे वो सही नहीं होती है। तो आप सिंपल सी पहले ये चेक करिए कहीं वहां इन्वर्टर तो नहीं है। यदि इन्वर्टर है तो उसको वहां से शिफ्ट करवाइए नॉर्थ वेस्ट